अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ और अल्लाह ताला से दिली दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, खुश रखे अपने अपने घरों में। आमीन सुम्मा आमीन। तो जैसा कि मैंने सबसे पहले आपको दिखाया एक टिकट, तो ये है ज़्यूरिख का टिकट जो कि उसके ज़ोन 110 में चलता है और 880 इसकी प्राइस है और इसमें हम बहुत सारे इंजॉयमेंट करने वाले हैं। तो पर पर्सन 880 हमने ये टिकट लिया और इसमें हमने 24 घंटे इसको हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हमने तो थोड़ी देर के लिए यूज़ किया था। जितनी देर में हम थक हार गए तो हम वापस घर को आ गए थे। तो सफ़र हम स्टार्ट कर चुके हैं और अब हम इसी टिकट से शिप जो है ज़्यूरिख लेक में वो शिप चलते हैं, उन पे भी हम बैठेंगे, यानी फेरीज़, उन पे भी हम बैठेंगे। ये मैं आपको दिखा रही हूँ, इस पे हम बैठेंगे, इसके टेरेस पे। और इसी टिकट के साथ फिर हम ज़ाल बान जो कि रास्ते पे एक बग्गी सी चलती है, ऊपर जाती है, तो उसको भी हम इंजॉय करेंगे, उसमें भी हम बैठेंगे। तो ये शिप और वो ज़ाल बान और पूरा 24 घंटे का हमारा टूर हो सकता है। अगर हम चाहें तो हम जितनी देर मर्ज़ी हम इस ज़ोन में इस टिकट के साथ बैठ सकते हैं। ट्राम में, बसेस में तो हमें टिकट दोबारा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ज़ाल बान भी इसी में शामिल है। तो एक टिकट में बहुत सारे हम मज़े करेंगे आज। और हम शिप में बैठेंगे, फेरी में बैठेंगे और बच्चे जो हैं हमारे वो बोटिंग करेंगे। और हम आज तकरीबन 4 या 5 घंटे की हमारी आउटिंग होगी और हम खूब इंजॉय करेंगे। बच्चे भी हमारे साथ हैं, बड़े हैं बच्चे और छोटे भी हैं। तो जो बड़े बच्चे हैं वो बोटिंग करेंगे और हम उनसे जो बड़े हैं वो शिप में बैठेंगे। और इसी तरह से हम सारा जो टाइम है हमारा वो अच्छे तरीके से स्पेंड करेंगे। तो गाड़ी में तो हम सफ़र करते रहते हैं, लेकिन आज हमने सोचा कि थोड़ा हट के ट्राम पे या बसेस पे सफ़र किया जाए और एक टिकट से बहुत सारे मज़े लिए जाएँ, यानी एक तीर से बहुत सारे शिकार किए जाएँ। तो चलिए आप भी हमारे साथ इंजॉय करें। और आखिर में आप देखिएगा कि हमने डोनर खाया है, डोनर बहुत मज़े का था। और मुझे ये पहली दफ़ा यहाँ से अच्छा डोनर मिला जो कि सही लैम के मीट गोश्त से यानी कि बना हुआ था। ये नहीं था कि वो मिक्स कीमे की तरह का जैसे गोश्त होता है उस तरह से नहीं था। पीसेस में बहुत अच्छे तरीके से ये गोश्त था और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा था और प्राइस भी मुनासिब थी। तो हम लोगों ने खाना खाया और उसके बाद फिर हम लोग वापस घर आ गए थे। तो ये हम लोग अब बड़े जो हैं हम शिप में बैठने लगे हैं और हमारे बच्चे जो हैं वो बोटिंग की तरफ चले गए हैं। तो अब हम इस पे जितना सफ़र इसी फ्री टिकट में कर सकेंगे वो करेंगे और उसके बाद फिर हम ज़ाल बान की तरफ चले जाएंगे। तो आप भी देखिए, हमारे साथ एंजॉय कीजिए। उम्मीद करती हूँ कि आज का ये टूर हमारा जो है छोटा सा ये आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। और अगर आप इस टिकट में एंजॉय करना चाहते हो आप भी करें और आप देखेंगे कि आप बहुत ज़्यादा मज़ा करेंगे और पैसे भी कुछ ज़्यादा नहीं है, मतलब बहुत मुनासिब रेट पे आप बहुत सारे मज़े कर सकते हैं। तो चलिए जी, मिलते हैं एक नई रेसिपी या व्लॉग के साथ। तब तक अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखें, इर्द गिर्द का ख्याल रखें। जहाँ तक मुमकिन हो सके दूसरों को खुश रखने की कोशिश करें, तभी आप खुश रह सकते हैं। इंशाल्लाह मिलते हैं जल्द ही। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। आप इंजॉय करें।